क्या आपने नोटिस किया है कार स्टार्ट करते ही आरपीएम अपने आप ऊपर नीचे क्यों होता है? ये कोई गड़बड़ नहीं बल्कि इंजन की स्मार्ट इंटेलिजेंस है। मॉडर्न इंजन्स में ईसीयू नाम का छोटा कंप्यूटर होता है जो सेंसर्स से इंजन का टेम्परेचर, लोड और एयर फ्लो लगातार चेक करता रहता है। कोल्ड स्टार्ट पर ईसीयू आरपीएम बढ़ा देता है ताकि इंजन स्मूथ वार्म अप हो सके, और जैसे जैसे इंजन नॉर्मल होता है आरपीएम अपने आप स्टेबल आइडल पर आ जाता है। एसी ऑन हो, स्टीयरिंग घूमे या लोड बढ़े, ईसीयू तुरंत आरपीएम एडजस्ट कर देता है। मतलब इंजन खुद सोचता है कि कब कितना घूमना है।